Hi guys, welcome to my channel. Okay, so in this video we'll discuss about SSC CHSL skill test notice। और ये नोटिस SSC की वेबसाइट पे 23 मई यानी कि कल रिलीज़ हुआ था, राइट। यहाँ पे आप देख सकते हैं और ये नोटिस है, ठीक है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से इंपॉर्टेंट नोटिस रिलीज़ किया गया। तो इस वीडियो में हम स्किल टेस्ट फॉर कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल जो CHSL 10+2 लेवल है 2020 का स्किल टेस्ट आपका 1 जुलाई 2022 को होएगा। तो उसके बारे में स्किल टेस्ट की डिटेल्स के बारे में धीरे धीरे आराम से बहुत हम लोग डिस्कस करेंगे, राइट। तो सबसे पहले देखिए, मैं यहाँ पे आपको रीड आउट करके एक्सप्लेन करूँगा इसको। इस पर लिखा है फॉर टाइपिंग टेस्ट अ मास्टर टेक्स्ट पैसेज ऑफ अबाउट 1750 की डिप्रेशन इन इंग्लिश एंड 1500 वर्ड्स इन हिंदी विल बी डिस्प्लेड ऑन द स्क्रीन, ठीक है। तो इसमें आपको 1750 की डिप्रेशन इंग्लिश में और 1500 वर्ड्स हिंदी में, यानी कि इंग्लिश के लिए आपको 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड ज़रूरी है CHSL क्रैक करने के लिए, उसका स्किल टेस्ट क्लियर करने के लिए। और हिंदी में आपको 1500 वर्ड्स यानी कि आपको अराउंड 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड ज़रूरी है इन हिंदी लैंग्वेज, ठीक है। उसके बाद लिखा कैंडिडेट्स कैन ओनली टाइप द इक्विवेलेंट नंबर ऑफ वर्ड्स गिवन इन द मास्टर टेक्स्ट पैसेज। देखिए, ये मास्टर टेक्स्ट पैसेज क्या होता है, ये आपको एक ब्लॉक दिया होगा, ठीक है। एक ब्लॉक होगा आपको दिया होगा, टाइपिंग का मैटर दिया होगा और उसी के ठीक नीचे एक दूसरा ब्लॉक होगा, मैं आपको भी दिखाऊंगा। तो उसमें क्या होता है, मास्टर टेक्स्ट पैसेज है ये जो, उसमें आपको उतने ही वर्ड्स टाइप करने हैं जो आपको स्पेस गिवन है जितने आपको बोले हैं, ठीक है। एक भी वर्ड ज़्यादा आपको टाइप नहीं कर सकते, ठीक है। वो आपको अलाउ ही नहीं करेगा कि आप उससे ज़्यादा वर्ड्स टाइप कर पाए। जैसे कि 1750 की डिप्रेशन लिखे हैं तो 1750 से एक भी की डिप्रेशन ज़्यादा नहीं। अब देखिए की डिप्रेशन का मतलब क्या होता है, की डिप्रेशन, ठीक है। अब इसमें हम काउंट कर सकते हैं कितने की डिप्रेशन है, 1 2 3 एक स्पेस 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14। तो ये 14 की डिप्रेशंस हैं, ठीक है। तो ये आपको चीज़ ध्यान रखनी है। तो ऐसे ही आपसे 1750 की डिप्रेशंस आपको टाइप करने हैं, राइट। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट लिखा है कॉम्बिनेशन ऑफ अल्फ़ा न्यूमेरिक कीज़ फॉलोड बाय स्पेस इट्स टर्म्ड एज वन वर्ड, ठीक है। अब देखिए वन वर्ड कैसे काउंट होगा आपका, कॉम्बिनेशन ऑफ अल्फ़ा न्यूमेरिक कीज़। अल्फ़ा न्यूमेरिक कीज़ मतलब कि अल्फ़ा यानी कि अल्फ़ाबेट एंड न्यूमेरिक मतलब कि नंबर, यानी कि अल्फ़ा न्यूमेरिक अगर मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, ठीक है, और मैं यहाँ पे मैंने 1 2 3 किया और मैंने स्पेस दबा दिया, तो ये मेरा एक वन वर्ड काउंट होगा। और आप इसमें स्ट्रोक्स काउंट कर सकते हैं अपने आप, ठीक है। 5 ये और 5 ये हो गए, 10 11 12 13 14 15, ठीक है। अराउंड 15 इसमें की डिप्रेशंस हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है कि की डिप्रेशंस और वर्ड उसमें दोनों में क्या डिफरेंस है, राइट। थर्ड पॉइंट में आते हैं, इन केस कैंडिडेट्स टाइप एडिशनल वर्ड्स या फिर रॉन्ग वर्ड्स देयर बाय एग्जॉस्टिंग द अलाउड नंबर ऑफ वर्ड्स बिफोर कंप्लीटिंग द मास्टर टेक्स्ट, ठीक है। अब ये देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये मैंने अपनी पहले की वीडियो में भी शेयर किया हुआ है, बट काफ़ी बच्चों को डाउट था कि ये बैक स्पेस काम करेगा या स्पेस बार काम करेगा नहीं, ठीक है। तो मैं इसमें एक्सप्लेन करूँगा आपको अच्छे से। तो इसमें यही लिखा हुआ है कि अगर कोई भी कैंडिडेट एडिशनल वर्ड्स या फिर रॉन्ग वर्ड टाइप करता है, मान लीजिए यहाँ पर अगर यहाँ पर आपको लिखना है SSC स्किल टेस्ट, ठीक है, स्किल टेस्ट लिखना है, ठीक है, बट आपने टेस्ट की जगह टेस्ट लिख दिया, तो यहाँ पर ये जो एक S आपने ऐड किया है ना, ये आपका एज मान लीजिए आपने यहाँ पर एक्स्ट्रा टाइप कर दिया और पैसेज के एंड में आपको लिखना है कंबाइंड, ठीक है, हायर सेकेंडरी लेवल, ठीक है। अब लेवल आप पूरा नहीं लिख पाएंगे, सिर्फ LEVE तक ही लिख पाएंगे, क्योंकि आपने ये एक S जो है यहाँ पर SSC स्किल टेस्ट लिखना था, इसकी जगह टेस्ट लिख दिया, यानी कि एक S फालतू लगा दिया। तो यहाँ पर लेवल आप पूरा नहीं लिख पाएंगे। तो आपको क्या करना है एग्ज़ाम में, अगर आप एग्ज़ाम मान लीजिए आपका अराउंड 7 मिनट्स या 8 मिनट्स में कंप्लीट हो गया है, ठीक है, और आप यहाँ देख रहे हैं कि आपका इसके आगे टाइप नहीं हो पा रहा है, ठीक है, आप टाइप ही नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको कुछ भी नहीं करना, आपको पूरे पैसेज में ढूंढना है, जाकर ऊपर जाकर ढूंढना है। एंड बिलीव मी, आप ये जो स्क्रॉल है ना, यहाँ पे स्क्रॉल बार होता है, ठीक है, आप स्क्रॉल बार मत यूज़ करिएगा एग्ज़ाम में, क्योंकि क्या होता है उसका स्क्रॉल बार बहुत छोटा होता है, इतनी छोटी सी विंडो होती है। बिलीव मी, मैं आपको बताता हूँ कितना उसका साइज़ होता है, ठीक है। इसी सेम साइज़ का आपको एक और मिलता है, मैं यहाँ पे नोट पैड पर आपको शो कर देता हूँ, सेम साइज़ का, तो आपको बहुत छोटे साइज़ का मिलता है। तो अगर आप स्क्रॉल बार यूज़ करेंगे ना, उससे आपको क्या होगा, देखिए इतना छोटा सा स्क्रॉल होता है, तो ये
आप ज़रा सा आप स्क्रॉल यूज़ करेंगे और बहुत ज़्यादा यूज़ हो जाएगा तो एकदम से वो ऊपर भागेगा, ठीक है। तो ये मिस्टेक ना करिएगा, तो आप इसको एरो की से ही यूज़ कीजिएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे बताता हूँ, ठीक है, आपको कैसे करना है। मान लीजिए यहाँ पर हैं आप, तो आप यहाँ पर ऊपर जाएंगे, ठीक है, यहाँ पे लेफ़्ट और यहाँ से आप सीधा, ठीक है। ऊपर जाकर आप टेस्ट में से एस को हटाएंगे और नीचे आकर यहाँ पर लेवल के बाद एल टाइप कर देंगे पूरा, ठीक है। तो इस तरह से आपको करना है। अगर आप बाय चांस कोई भी एडिशनल वर्ड या फिर रॉन्ग वर्ड टाइप कर देते हैं तो, ठीक है, thereby exhausting the allowed number of words before completing the master text, then they may use arrow keys या फिर backspace की। देखिए जैसे मैंने बताया आपको arrow की या फिर backspace की यूज़ करनी है। backspace जैसे मैंने यहाँ पे टेस्ट को हटा के टेस्ट किया और यहाँ पे arrow की से आपको जाना है, ठीक है। रिमेंबर अगेन, मैं रिपीट कर रहा हूँ फिर से, आई एम रीइटरेटिंग अगेन, आपको स्क्रॉल बार मिनिमम यूज़ करना है, ठीक है। स्क्रॉल बहुत ज़्यादा हो जाता है वहाँ पर, ठीक है। तो मैंने अपना एक्सपीरियंस भी शेयर किया हुआ है SSC CHSL टाइपिंग टेस्ट का, अगर आपने नहीं देखा है तो वो आप देख सकते हैं, वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है चैनल पर, ठीक है। ये है वीडियो, तो मैंने सब कुछ शेयर किया हुआ है कि इसमें कैसा कैसा मेरा स्किल टेस्ट में होगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये नेक्स्ट पॉइंट है कैंडिडेट्स में नोट। देखिए अब हमें क्या नोट करना है, प्रिंट आउट ऑफ द टाइप टेक्स्ट विल नॉट बी टेकन आफ्टर द स्किल टेस्ट या फिर यानी कि टाइपिंग टेस्ट, ठीक है। प्रिंट आउट कोई नहीं लिया जाएगा, इसका मतलब साफ़ है आपका जो भी टेस्ट होना है वो ऑनलाइन ही होना है, ठीक है। ऑनलाइन आपका स्किल टेस्ट होगा। काफ़ी बच्चों का ये भी डाउट था कि सर हमें पैसेज स्क्रीन पे मिलेगा या फिर हम लोगों को किसी पेपर पे मिलेगा और स्क्रीन पे टाइप करना होगा, तो ऐसा नहीं है। आपको ऑनलाइन पैसेज मिलेगा, जैसे मैंने बताया, एक बॉक्स ऊपर बना होगा, एक बॉक्स नीचे होगा। ऊपर वाले बॉक्स पे आपको कंटेंट लिखा होगा क्या टाइप करना है, नीचे वाले बॉक्स पे आपको टाइप करना है, ठीक है। प्रिंट आउट नहीं लिया जाएगा कोई भी, ऑनलाइन आपका सबमिशन होगा, ठीक। उसके बाद लिखा कैंडिडेट्स फॉर इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट आर एडवाइज टू चूज़ इंग्लिश US एज देयर ऑप्शन, ठीक है। हम लोग को इंग्लिश US ऑप्शन चूज़ करना है। उसके बाद हिंदी वाले जितने भी कैंडिडेट्स हैं, काफ़ी पूछ रहे थे कि हमें मंगल फॉन्ट में करना है या कृति देव में करना है, तो मैं बता दूं यहाँ पर क्लियर मेंशन है यहाँ पे क्लियरली कि आपको कीबोर्ड लेआउट जो है हिंदी इनस्क्रिप्ट या फिर हिंदी कृति देव में आप टाइप कर सकते हैं। तो कृति देव ही है, मंगल फॉन्ट यहाँ पर नहीं है, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया आपका। बाकी ये भी जो लिखा है हिंदी रेमिंगटन एंड गेल एंड हिंदी रेमिंगटन CBR जो भी है हिंदी कैंडिडेट्स को बताओगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है डेमो वीडियो फॉर द सेट टाइपिंग टेस्ट हैज़ बीन अपलोडेड ऑन द वेबसाइट ऑफ द कमीशन इन द कैंडिडेट्स कॉर्नर फॉर द बेनिफिट ऑफ द कैंडिडेट्स, ठीक है। ये मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आप SSC की वेबसाइट पे जाएंगे, ssc.nic.in, कैंडिडेट्स कॉर्नर है। यहाँ पर अगर इस पॉइंट पे आएंगे आप, कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन एंड हायर सेकेंडरी, ठीक है। तो इसका टाइपिंग टेस्ट अगर आप हिंदी में देखना चाहें हिंदी में, तो मैं यहाँ इंग्लिश में प्ले कर रहा हूँ। तो यहाँ पर इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगा, नहीं तो आप अगर चाहें तो देख सकते हैं। ये वीडियो पूरी 3 मिनट की वीडियो है, इसमें बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है कि TCS कैसे टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट कराता है आपको। अगर आप चाहते हैं कि मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में इसको एक्सप्लेन करूँ तो ये देखिए ऐसे बना होता है, ठीक है। सेम आपको एक्सप्लेन किया जाएगा यहाँ पर। ये यहाँ पर मास्टर टेक्स्ट पैसेज है, ठीक है। इसमें आपको टाइप करना है, टाइपिंग एरिया, एंड दिस इज़ द मास्टर टेक्स्ट एरिया। तो मैं इस नेक्स्ट वीडियो में शेयर कर दूँगा कि कैसे आपको मैं इसके बारे में शेयर कर दूँगा कि इसकी एक्सप्लेनेशन कि आपको कैसे जो भी डिटेल्स इसमें प्रोवाइड करी गई हैं, दैट आई विल एक्सप्लेन कि आपको वहाँ पे कैसे परफॉर्म करना है, राइट। नेक्स्ट पॉइंट है ऑल एलिजिबल कैंडिडेट्स रिक्वायरिंग एक्स्ट्रा टाइम हैव बीन एलोकेटेड इन ऑल द शिफ्ट, ठीक है। उनको एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा जो भी फिजिकली हैंडीकैप्ड कैंडिडेट्स हैं। लास्ट पॉइंट इज कैंडिडेट्स हु आर एग्जेम्प्टेड फॉर दिस एग्जामिनेशन शुड रेफर टू द डिटेल गाइडलाइंस इशूड बाय द रिस्पेक्टिव रीजनल ऑफिस ऑन द वेबसाइट। अपनी रीजनल ऑफिस वेबसाइट आप चेक कर सकते हैं, उसमें आपको क्लियरली पता चल जाएगा कि कौन कौन लोग एग्जेम्प्टेड हैं टाइपिंग टेस्ट से, ठीक है। तो आई सपोज ये स्पेस बार का, अब इसमें स्पेस बार वाला चीज़ मेंशन नहीं है, मैं आपको CHSL 2019 का स्किल टेस्ट नोटिस दिखाता हूँ। इसमें क्लियरली मेंशन है, देखिए इतने वर्ड्स आप टाइप कर लेंगे। आफ्टर दैट स्पेस बार विल नॉट अलाउ द कैंडिडेट्स टू टाइप एनी एडिशनल वर्ड, हाउएवर कीबोर्ड विल अलाउ द कैंडिडेट टू कंटिन्यू टाइपिंग विदाउट यूजिंग द स्पेस बार, ठीक है। तो बिना स्पेस बार के आप टाइप करते जाएंगे। जैसे मान लीजिए यहाँ पर आपके पास स्पेस बार ख़त्म हो गया, तो सेकेंडरी लेवल और हायर सेकेंडरी सब ऐसे हो जाएगा, ठीक है। आप ऐसे ही टाइप कर पाएंगे बिना स्पेस के, ठीक है। तो आई सपोज आई एम क्लियर ऑन दिस, ठीक है। और आपने अगर ये CHSL टाइपिंग टेस्ट वाली टिप्स वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप ज़रूर देख सकते हैं। मेरी 100% एक्यूरेसी आई थी CHSL 2019 में, मैंने पूरा अपना शेयर किया हुआ है इसमें, और इसमें टाइपिंग एक्सपीरियंस कम्प्लीटली शेयर किया हुआ है। सो दैट्स इट इन दिस वीडियो गाइस। अगर आपको कोई भी क्वेरीज़ होती हैं टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग
और किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग, तो सो यू कैन कमेंट एंड आई रिप्लाई टू देम। थैंक यू सो मच गाइज, विश यू ऑल द बेस्ट।